सुन रहे हो? राम राम मित्र, मेरा नाम है लब्बू। पहले फॉर्च्यूनर ली, अब सोच रहा हूँ क्यों ना एक सुपर बाइक भी होनी चाहिए, तो आज एक बीस्ट लेने जा रहा हूँ। गाइज मेरे को बहुत एक्साइटमेंट हो रही है, एक बीस्ट को लेने जा रहा हूँ। तो गाइज मैं आ गया शोरूम पे, अब चलते हैं अंदर बाइक की डिलीवरी लेने। गल दी तू होरी करे केड़ी गल दी चलदी अजे भी हवा साडे वल दी बलदी सीने बहरियां दे अग बलदी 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 गल दी।